दोस्तों ये लड़की चुपके से आकर अपने पति के कानों में कुछ कहने लगती है और तभी ये दोनों चुपके से यहाँ पर आते हैं। जिसके बाद ये लड़की जाती है और मॉन्स्टर के पीछे कोला की बोतल उठाकर ले आती है और जब मॉन्स्टर पीछे मुड़कर देखता है तो कोला की बोतल नहीं होता है और ये सब देखकर मॉन्स्टर का होश उड़ जाता है। फौरन ये लड़की लड़का भाग कर एक कार के पीछे जाकर छिप जाते हैं और तभी मॉन्स्टर खोजते खोजते यहाँ पर पहुंच जाता है और तभी ये लड़की मॉन्स्टर को देखते ही डर के मारे कोला की बोतल अपने पति को दे देती है। लेकिन तभी दोस्तों ये लड़की अपने पति के साथ कुछ ऐसा कर देता है जिसे देखकर आपकी भी होश उड़ जाएंगे। और उसे देखने से पहले अगर आप भी श्री राम के भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय श्री राम लिख देना। तो फाइनली ये लड़की मॉन्स्टर को जाकर सब कुछ सही सही बता देती है और मॉन्स्टर को अपने पति के पास लेकर आ जाती है और मॉन्स्टर इसको देखकर समझ जाता है और उसे मजा चखाने के लिए वहाँ से पकड़ कर ले जाता है। जिसके बाद ये लड़की कोला की बोतल को उठाकर वहाँ से चली जाती है।